नमस्कार दोस्तों, अगर आपको सर्दी खांसी और जुकाम की समस्या हो गई है, खांसते खांसते सीने में दर्द बना रहता हो, बलगम बना रहता हो और इसके कारण आपकी सांस भी फूलने लगी हो, तो आज मैं आपको दो होम्योपैथिक मेडिसिन बताने जा रहा हूँ। इन दोनों मेडिसिन का यूज करने से आपकी सर्दी खांसी और जुकाम की समस्या खत्म हो जाएगी। दोस्तों, इन दोनों मेडिसिन का नाम है एंटीमोनियम टार्टेरिकम 30 पोटेंसी में और एलियम सिपा 30 पोटेंसी में। इन दोनों मेडिसिन की दो दो बूंदें दिन में 3 बार डायरेक्ट टंग पे लेनी होगी। जब आपकी सर्दी खांसी और जुकाम की समस्या ठीक हो जाए तो इसको आप लोगों को रोक देना है। दोस्तों, इसी तरीके के वीडियो देखते रहने के लिए प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।